नमस्कार दोस्तों मैं मनोज कुमार स्वागत करता हूं आपका आपके अपने एम के जी ऑल चैनल पे। दोस्तों आज ये एल जी का टीवी है और इसमें साउंड प्रॉब्लम है। इसमें साउंड नहीं आ रही है, आवाज़ वॉल्यूम से रिमोट से पूरी कर रखी है, डीटीएच की भी पूरी है, लेकिन इसमें साउंड प्रॉब्लम है, साउंड नहीं आ रही है। तो हालांकि इसमें सेट में क्या हो सकता है क्या नहीं उसको हम बताएंगे और बात करेंगे पॉइंट की क्या हो सकता है, क्योंकि तो वो इसमें हम बताने जा रहे हैं आपको। ध्यान से देखना, वीडियो पूरी देखना, स्किप नहीं करना, नहीं तो फाल्ट छूट जाता है, बाद में समझ में नहीं आता है। तो चलते हैं अभी क्या हो सकता है क्या नहीं। तो उसके लिए दोस्तों जैसे मैंने पेज खोल ही रखे हैं क्योंकि फिर वीडियो ज़्यादा लंबी हो जाती है। तो इसको सबसे पहले हम प्लेट को बाहर निकाल लेंगे और इसके स्पीकर के जैक निकाल लेते हैं। दोस्तों इसमें क्या होता है साउंड के लिए, सबसे पहले स्पीकर एलजी के अधिकतर 80% स्पीकर भी ख़राब निकलते हैं कई बार साउंड नहीं आने पर। तो स्पीकर का यहाँ से कनेक्टर हटा के और स्पीकर आप बैटरी से या किसी भी सेल से चेक कर सकते हो या मल्टीमीटर से चेक कर सकते हो। तो स्पीकर इसके हम चेक करके भी दिखाएंगे आपको। ये मैंने एक बैटरी ले रखी है 9 वोल्ट की और इससे हम आप देख पा रहे हैं ये आवाज़ आ रही है, तो स्पीकर इसके सही है। तो दोनों स्पीकर सही है हमारे। तो सबसे पहले स्पीकर होते हैं। उसके बाद दोस्तों क्या होता है कि इसमें सबसे पहले आईसी की सप्लाई चेक करें, सप्लाई जा रही है नहीं जा रही, और अगर सप्लाई जा रही है तो उसके बाद क्या होता है वो मैं बताऊँगा आपको। दोस्तों मीटर आपको दिख रहा होगा, मीटर में देखना। और मैं सबसे पहले तो आपको इधर दिखाऊंगा कि इसमें जो सप्लाई होती है एक 110 वोल्ट की सप्लाई होती है, एक इधर 5 वोल्ट और 9 वोल्ट की जाता है, और एक साउंड के लिए आती है 25 वोल्ट के आसपास सप्लाई। तो वो निगेटिव आप कहीं से भी पकड़ सकते हो, और इसकी जो पॉजिटिव सप्लाई है आईसी के लिए वो आप लेके चलेंगे यहाँ से। दोस्तों यहाँ 24 वोल्ट बन रही है सप्लाई आउटपुट में, आप देख पा रहे हैं। तो इसको प्रिंट को पकड़ के आईसी तक पहुँचना होगा आपको। अब यहाँ से आगे चलेंगे, यहाँ पॉइंट है, फिर ये जंपर लगा होता है, एक जॉइंटर लगा होता है, यहाँ पे भी सप्लाई है, और इसी को पकड़ के आगे चलना होगा आपको। तो इधर यहाँ स्प्रिंट पे यहाँ पे इधर 24 वोल्ट आ रही है, यहाँ एक इसके नीचे रेजिस्टेंस लगी होती है, और इधर ये सप्लाई नहीं आ रही है। तो इधर सप्लाई नहीं आ रही है तो यानी कि यहाँ पे रेजिस्टेंस है नीचे, वो रेजिस्टेंस ख़राब हो सकती है। अगर आप रेजिस्टेंस इसमें अगर वैल्यू नहीं पता है आपको, तो सबसे पहले तो रेजिस्टेंस की मैं बता देता हूँ आपको। दोस्तों जैसे कि ये रेजिस्टेंस है आपकी, अगर रेजिस्टेंस जली हुई है और नंबर नहीं पता तो यहाँ आप 1 ओम या 0.25 ओम लगा सकते हो, 0.33 ओम लगा सकते हो, 1 वाट की लगा सकते हो कोई भी रेजिस्टेंस। 1 ओम से लेकर 3 ओम तक की रेजिस्टेंस यहाँ लगा सकते हो, फ्यूजेबल का काम करती है। तो ये रेजिस्टेंस यहाँ ख़राब है इसमें, तो हम इसको बदल देंगे, फिर आगे देखेंगे फॉल्ट क्या होता है। और सबसे पहले तो मैं इसी को बदल देता हूँ। दोस्तों रेजिस्टेंस आप देख पा रहे हैं, इसकी एक पिन गल के टूट चुकी है। तो दोस्तों सबसे पहले तो आईसी पे चेक करनी होती है कि सप्लाई पहुंच रही है या नहीं पहुंच रही। अगर सप्लाई पहुंचती है और फिर साउंड नहीं आती तो फिर आगे बताऊंगा प्रोसीजर क्या है। पहले तो सप्लाई चेक करनी होती है कि आईसी पे सप्लाई है या नहीं है। तो इसकी जगह मैंने रेजिस्टेंस लिया 3.3 ओम की और 1 वाट में।
अभी हम इसको सबसे पहले एक बार ऑन करके देख लेंगे। दोस्तों सबसे पहले तो इसमें रेजिस्टेंस की तरफ आप सप्लाई चेक कर सकते हैं। पहले सप्लाई नहीं थी और अब सप्लाई आई है या नहीं आई है। दोस्तों आप देख पा रहे इनपुट पे है और आउटपुट पे भी अब सप्लाई आ गई है इसकी। तो ये इधर सप्लाई आ रही है। तो अभी हम इसको AV करके और सबसे पहले साउंड चेक करेंगे कि आया है नहीं आया। अंदर समेत इस पूरे क्षेत्र में कनेक्टिविटी को बढ़ाया जाएगा। दोस्तों साउंड का जो फॉल्ट था वो दूर हुआ है। अब इसके बाद बताता हूँ क्या हो सकता है और भी क्या होता है कई बार फॉल्ट। तो जो फॉल्ट था वो तो दूर हो चुका है। हालांकि हमारी ये रेजिस्टेंस ख़राब निकली है और इससे पहले हमारा एक STR ख़राब निकला था। वो STR हमने आउटपुट का इसमें बंद अगर सेट हो जाता है तो जब होती है तो इसमें क्या है कि रेजिस्टेंस के बाद कई बार जो होता है एक म्यूट का, अगर सप्लाई आपकी IC पे जा रही है और फिर भी साउंड नहीं आती है तो एक म्यूट का यहाँ ट्रांजिस्टर लगा होता है छोटा। तो इस ट्रांजिस्टर को ओपन करके देख लें आप। अगर ट्रांजिस्टर ओपन करते ही आपकी साउंड आ जाती है तो बहुत ठीक होता है, क्योंकि कोई दिक्कत नहीं, IC ठीक है और उसका काम चल जाता है। ट्रांजिस्टर ना भी डालेंगे तो भी आपका काम करता है। अगर सप्लाई जा रही है, सप्लाई नहीं पहुंचती IC तक तो ये रेजिस्टेंस या कहीं प्रिंट ब्रेक या कोई इधर कंडेंसर या डायोड चेक करना होता है। अगर सप्लाई आ रही है तो उसके बाद म्यूट का ट्रांजिस्टर होता है और उसके बाद अगर म्यूट के ट्रांजिस्टर निकलने के बाद भी साउंड नहीं आती और सप्लाई भी IC पे जा रही तो फिर IC ख़राब होती है। तो ये साउंड के फॉल्ट होते हैं। तो दोस्तों वीडियो कैसी लगी, अच्छी लगी हो तो लाइक करना और चैनल को, जिस भाई ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा हो वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। जिन भाइयों ने वीडियो पूरा देखा उनके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।